चाइना की एक फैमिली ने कुत्ता पाला, लेकिन जब वो बड़ा हुआ तो उन्हें पता चली कि वो कुत्ता नहीं भालू था। क्योंकि जब वो भालू छोटा था ना तो उन्हें कुत्ता जैसा लगा, इसलिए उन्होंने उसे कुत्ता समझकर पाल लिया। आपको भी पता है कि इंडिया में कितना ज्यादा ट्रैफिक होता है, इसलिए ऑडी कंपनी वाले अपनी उन कार में हॉर्न तेज आवाज का लगाते हैं जो कार उन्हें इंडिया में सेल करनी होती है। और दोस्तों आपको पता है पेरिस के एक बस ड्राइवर ने सभी पैसेंजर को बाहर फेंक दिया, क्योंकि उन पैसेंजर ने एक व्हील चेयर पर बैठे इंसान को बस में जगह देने से मना कर दिया था। और कुछ नया जाना हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना।